हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं फिश एक्वेरियम हॉबी। मैं आपका दोस्त राहुल। आज मैं आपके सामने फिर हाजिर एक नया टॉपिक लेके। आज हम बात करेंगे हाउ टू इंस्टॉल एक्वेरियम टॉप फिल्टर। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि वीडियो कैसी लगी। और फ्रेंड्स, एक चीज़ मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लाता रहता हूँ इस चैनल पे, तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये है हमारा फ़िल्टर फ्रेंड्स। ये सोबो का 880F है। तो आज हम इसे इंस्टॉल करना सीखेंगे कि अपने एक्वेरियम में किस तरह से इंस्टॉल करें। पहले देखते हैं हमें इस इनबॉक्स हमें क्या क्या मिलता है। तो चलिए ओपन करते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले आपको वाटर पंप मिलता है। मैं आपको इसका दिखाता हूँ इसकी क्या कैपेसिटी है। देखिए फ्रेंड्स, ये 15 वाट का है और इसका वॉल्यूम है 650 लीटर प्रति आवर। एक घंटे में 650 लीटर पानी ये फ़िल्टर करता है। चलिए हम नेक्स्ट चीज़ देखते हैं और क्या मिलता है इसमें। ये हमारा फ़िल्टर हो गया। इसमें आप मीडिया फ़िल्टर भी से बना सकते हैं, बट ये इतना अच्छा मीडिया फ़िल्टर नहीं बनता क्योंकि इसका चैम्बर छोटा होता है। चलिए देखते हैं अंदर क्या क्या है। ये हमारे एयर कनेक्शन के लिए इसमें पाइप दे रखी है, जिससे कि ये एयर बबल पानी में छोड़ता है। देन पाइप, जिससे कि चैम्बर और ये कनेक्ट होगा। बाकी ये पार्ट्स हैं। इसके अंदर हमें स्पंज नहीं मिलता है फ्रेंड। ये इस तरह से एक्वेरियम में फ़िल्टर में इस तरह से लगेगा। ये इस तरह से आपको यहाँ पे इसके नीचे एक जाली भी है। मैं आपको जाली भी खोल के दिखाता हूँ। ये देखिए, ये जाली है। इसे आपको सिंपली इस तरह से, देखिए अभी ठीक तरह से हो गई है। और हमें इसके साथ मिलता है एक ये इसकी डेप्थ को इसकी एडजस्ट करने के लिए, ये कि मतलब आप अगर आपका एक्वेरियम ज़्यादा लंबा है तो आप उस पर रख सकते हैं, नहीं तो ये निकल भी सकता है। आप बिना इसके भी लगा सकते हैं। मैंने बिना इसके सपोर्ट के लगा रखा है, मगर अगर आपका एक्वेरियम बड़ा है या कोई सपोर्ट नहीं है तो इसे आप रख के उसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए इंस्टॉल करते हैं फ्रेंड्स। देखिए इसमें स्पंज नहीं आता है। मैंने स्पंज के लिए मैंने अपनी पहली वीडियो में दिखाया था। मैंने स्पंज के लिए मैंने इसके पार्ट कर रखे हैं। ये देखिए सर, ये मैंने पीस कर रखा है। तो चलिए इसे लगाते हैं। ये प्लेट है। इस प्लेट को सिंपली ये देखिए यहाँ पे बने हुए हैं, इसके पोर्शन बना हुआ है, इसमें इस तरह से फंसा देंगे। देन हमारा स्पंज आप यहाँ पे अगर रखना चाहें तो फ़िल्टर में आप इसमें सेरेमिक रिंग तो नहीं आएंगी, एक्टिवेटेड कार्बन आ जाएंगे। और इसमें जाली के नीचे बायो बॉल्स और बायो बॉल्स नहीं, सेरेमिक रिंग और एक्टिवेटेड कार्बन आ सकते हैं इसके नीचे जो जगह है। सबसे पहले मैं आपको शुरू से बताता हूँ। सबसे पहले आपको ये डालना है, इससे पानी बाहर निकलेगा फ़िल्टर से। ये इस जगह पे आएगा, देखिए इस तरह से। उसके बाद फ्रेंड हमें ये सिंपली जाली रख देनी है इसके ऊपर। देन फिर ये प्लेट इस जगह पे फंसा के इस तरह से। फिर हमारा स्पंज, आपको स्पंज थोड़ा मोटा ही काटना है, जिससे कि गंदगी ज़्यादा एब्जॉर्ब कर सके स्पंज। देन उसके बाद आपको ये पाइप खोल लेना है। इसमें एक सकर आता है, ये देखिए, ये आप गिलास पे हैंग कर, इसे आपको इस तरह होल्ड कर देना। आइए अब पंप में देखना है, पंप में क्या क्या इंस्टॉल करना है। ये जो है देखिए, ये फ्रेंड्स ये वी शेप में कटा हुआ है। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये वी शेप में कटा हुआ है। तो जो ये वी शेप है, ये आपको इस तरह से रखनी है। मतलब ये वी शेप जिस तरफ से एक्वेरियम का पानी निकल रहा है उस तरफ लगानी है आपको वी शेप, ताकि ये पानी के साथ साथ एयर सक कर सके। और यहाँ पे देखिए इसकी मार्किंग भी होती है। देखिए आपको दिखाता हूँ, ये देखिए इसकी मार्किंग भी है। इसमें एडजस्ट हो जाएगा तब आपको पता चलेगा ये अब ठीक लगा है। उसके बाद ये कैप है नीचे की, ताकि आपकी छोटी फिशेस इस फिल्टर में फंस ना जाए, इस तरह से। देन हमारा ये प्रॉपर कंप्लीट हो गया है। अब हम इसमें आगे का इंस्टॉलेशन करते हैं। इसके अंदर की पाइप है, जिसके अंदर से वाटर
निकलेगा। देखिए यहाँ पे छेद है, मैं आपको दिखाता हूँ, ये रहा। आपको सिंपली ये वाला पाइप इसमें लगाना है इस तरीके से, और आपको ये बंद कर देना है। ये पूरा आपको बंद कर देना है। और ये वाली पाइप आपको देखिए, ये फ्रंट पे नहीं, यहाँ से बबल्स निकलेंगे इस जगह से ये वाटर बाहर फेंकेगा, जो कि हमारे फिल्ट्रेशन चैम्बर में जाएगा। इस पाइप को सिंपली आपको यहाँ पे लगा देना है इस तरीके से। देखिए फ्रेंड्स, अब हमारा ये फ़िल्टर इंस्टॉलेशन हो चुका है पूरा। चलिए इसे इंस्टॉल करते हैं एक्वेरियम में। ये हम यहाँ पे हैंग कर देंगे इस फ़िल्टर को इस तरह से, जिससे कि कोई परेशान प्रॉब्लम ना हो, और ये आपका एक्वेरियम के अंदर दिखाई भी नहीं देगा। इस जो मैंने सपोर्ट लगी हुई हैं, इसका ये बेनिफिट है कि आपको ये एक्वेरियम के अंदर फ़िल्टर दिखाई भी नहीं देगा। और ये है हमारी सिंपली इसका पंप। ये वाला पाइप आपको यहाँ पे फ्रंट पे नहीं लगाना है फ्रेंड्स, इस जगह पे लगाना है। ठीक से लगाइएगा ताकि निकले ना ये। आपको ये इसके अंदर डाल देना है। देखिए हमारा फ़िल्टर लग चुका है। अब हम इसे ऑन कर देंगे। देखिए फ़िल्टर स्टार्ट हो चुका है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा फ़िल्टर काफ़ी अच्छी तरह से काम कर रहा है। हमारा वाटर पंप काफ़ी हाई पावर का है। देखिए काफ़ी दूर तक बबल्स पानी में फेंक रहा है, पूरे पानी को रोटेट कर रहा है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ मेरी दी इन्फॉर्मेशन आपके काम आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि आपको अगली वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए। आज के लिए इतना ही। थैंक यू फ्रेंड्स।